हिंदुस्तान की। ये वही भारत देश है जिसे विदेशियों ने सोने की चिड़िया कहती पुकारा। ये हमेशा अपने शान पे मरता रहा। भारत शान पे मरो है, गई है हिंदुस्तान। इस भारत देश को आजाद कराने में पुरुषों का ही हाथ नहीं है, हमारी माताओं बहनों का भी बड़ा हाथ योग। सुना होगा लक्ष्मीबाई का नाम सभी ने। कोई जात की अहीर नहीं थी, जात की लोधिन थी, लोधिन। अरे लक्ष्मीबाई को देखो के अमर करी गई घासी। लक्ष्मीबाई का नाम सुना होगा सबने। लक्ष्मीबाई को देखो अमर करी गई झांसी। और हंसते हंसते भगत सिंह ने एक गर्दन डाली फांसी। हंस के सब में अगर वह भूल को सुधार लेता बीरबल तो आज प्रतिदिन ये गाय नहीं कटती होती। बीरबल जात का ब्राह्मण था। माफ करें कोई ब्राह्मण बैठा हो तो बुरा ना माने। अकबर ने पूछा बीरबल क्या कर रहे हो? बोले कि हम गधा को नहला रहे हैं। बोले क्यों? बोले इसे घोड़ा बनाना चाहते हैं। अकबर कहने लगा भला पागल हो, गधा कहीं घोड़ा बनता है? बीरबल कहने लगा तुमने में तो हमसे कहा था कि मैं मुसलमान से क्या हिंदू बन सकता हूं। अगर बीरबल उस समय अकबर को हिंदू बना देता तो ये मुसलमान जाति खत्म हो जाती। कैसे? अरे खेती करते देख पिता को ए भगत सिंह यो बोला, ए मक्का बादरा कोई मत भइयो, मक्का बादरा कोई मत भइयो। मक्के बोला हंस के देश में मरो हाय हाय देश में मरो ये वही भारत देश है जहाँ बड़े बड़े बलशाली, बड़े बड़े तेजधारी, बड़े बड़े विद्वान पैदा हुए। व्यास के पुत्र श्री सुखदेव जी कहते हैं राजन परीक्षित